you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, we come before you today, this morning, and we bring to you our hearts, bring to your lives. We bring it for you to touch it, Lord, for you to purify it, for you to create in us a clean heart, and you renew the right spirit within us. प्रभु हमारे अंदर एक शुद्ध मन उत्पन्न कर और एक आत्मा नए सिरे से उत्पन्न कर. धन्यवाद यीशु. Forgive us, Lord. Forgive us, Jesus. Amen. आइए हम कुछ मिलके गीत गाएंगे. Let's sing some songs together and worship our God. हम ये गीत जानते हैं. सियोन के सफर में मेरे मन व्याकुल ना हो कभी. आइए मिलके गाएं. जहां कहीं भी आप हैं, आप रुक जाएं कुछ समय के लिए, अपने कामों को छोड़ दें, कुछ समय आराधना के लिए दें. प्रभु आपको आशीष देगा. Amen. Spare some time for the Lord this morning. Wherever you are, doesn't matter. Just sit wherever you are, and you know, just let's sing some songs together and worship Him. Amen. दुनिया की नजरों में मैं
भले मुल्क ही गिरा जाऊं लेकिन प्रभु की नजरों में मैं सर्वश्रेष्ठ ही गिरा जाऊं क्योंकि अब्राहम का प्रभु इसहाक का प्रभु याकूब का प्रभु मेरे साथ है सदा अब्राहम का प्रभु इसहाक का प्रभु याकूब का प्रभु मेरे साथ है सदा हम प्रार्थना करते हैं कि आप हमको स्वीकार करें लॉर्ड लॉर्ड वी ले असाइड हु वी आर लॉर्ड आवर आइडेंटिटी टुडे बट वी बिकॉज वी बिलीव दैट आवर आइडेंटिटी इज इन यू लॉर्ड आवर डेस्टिनी इज इन यू जीसस सो लॉर्ड वी ले असाइड आवर डिजायर्स फॉर एवरीथिंग इन जीसस आमेन All I was, I lay aside, now dead to sin, to God alive, born again into a new identity. Once asleep to God and sin, now awakened by the blood and cleansed, born again to be who He called me to be. To get the prize for the sake of knowing Jesus Christ in me. I cannot yet fully see how I'm truly called to be. Knowing Christ reveals my open destiny. He calls me child, He calls me to His side. He calls me one once lost, now found, was bound to sin, now free. He calls me holy, He calls me righteous by the blood redeemed. He calls me overcome, crowned with victory. This is my identity in you, Jesus. We are alive, Lord. We are alive in you, Jesus. Amen. All I have, I lay aside. Run the race to gain the prize. For the sake of knowing Jesus Christ in me. I cannot yet fully see all. I am truly called to be, knowing Christ reveals my hope and destiny. Oh, He calls me child, He calls me to His side eternally. He calls me world once lost, now found, was bound to sin, now free. He calls me holy, He calls me right, blind and blind. He calls me overcome, crowned with victory. This is my destiny. Yes, Lord, we are not what the world says, what the enemy says in our ears every day, but we are who you say, who you have called us to be. Jesus, we want to thank you. प्रभु हम वो नहीं है जो संसार में बोलता है, प्रभु हम वो नहीं है शैतान हमको रोज हमारे कानों में बोलता है, लेकिन प्रभु हम वो है जो आप हमको बताते हैं. प्रभु हमारा भाग्य आपके हाथों में, प्रभु हमारा भविष्य आपके हाथों में यीशु. And Lord, you say that we are victorious. Lord, you say we are overcomers. Lord, you say that we are your child. Lord, you say we are holy. We are redeemed. We are righteous. Hallelujah. Lord, this is who we are, Lord.
Hallelujah. Lord, so this is well with my soul. And so, Lord, it is well with my soul today. We want to proclaim and we want to believe that this is well with my soul today. Hallelujah. It is well with my soul. It is well with my soul. Within me, bless his holy name. Bless the Lord of my soul and forget not his benefits. He made a month to Yoga with Hanike or to good to Mujmehes, Kipavitra Nam with Hanike. Lord, we pray that you accept our sacrifice of praise and worship this morning. Lord, as we hear your word, Lord, may you anoint your servant. Lord, the word that is for us today, Lord, you bring it forth. And you bless it, Lord. You satisfy our desire, Lord, this morning. Prabhu, aaj hume aap santush kare apne vachan ke dwara, apne daas ko aashish de. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Shubh Prabhat. Good morning. Thank you so much for tuning to Church at Home with LifeBridge. Thank you, Amin, for that wonderful time of praise and worship. Prabhu ke daas ke liye main dhanyawad karta hu. Humko aaradhana mein agwai kiya hai. Prabhu kitna mahan hai. Prabhu kitna albut kharya karne wala Prabhu hai. Hallelujah. The Lord is a miracle working God. Our God is a good God. He loves us at all times. Even when we are weak, even when we are unfaithful, even when we fail, God never gives up on us. That's why we are alive today. इसलिए हम आज जिंदा हैं क्योंकि हमारा परमेश्वर वफादार है. हमारा परमेश्वर हमारे ऊपर दया दिखता है. और जब हम गिरते हैं, जब हम पाप में गिरते हैं, जब हम अविश्वास बन जाता है, फिर भी प्रभु हमारे ऊपर भरोसा रखता है और प्रभु हमको छोड़ता नहीं है. इसलिए आज हम जिंदा हैं. इसलिए हम प्रभु को आराधना करने के लिए प्रभु इस दुनिया में हमको रखा है. हालेलुया. आज हम प्रभु का वचन के ऊपर थोड़ा मनन रखेंगे और प्रभु के वचन से हमको बात करने के लिए प्रभु को अनुमति दे. पवित्र आत्मा को हम स्वीकार करें और बोले, प्रभु मेरा मन को, मेरा दिल को खोल. लॉर्ड, ओपन माय माइंड, ओपन माय हार्ट, ओपन माय अंडरस्टैंडिंग टू हियर व्हाट यू आर स्पीकिंग टू मी टुडे. वी डू हैव टू स्मॉल मैसेजेस टुडे, वन फ्रॉम मी एंड वन फ्रॉम सैम एंड सेवा कमिंग एट द एंड. बट लेट मी शेयर विद यू फ्यू थिंग्स फ्रॉम माय हार्ट. As I've been thinking this week over many things in times like this, ऐसे समय में, ऐसे परिस्थिति में, हमारा जीवन में, हमारा सोच में, हमारा विचार में, हमारा बातों में कैसे होना चाहिए, खास तौर पर हमारा टंग और हमारा ठांग, इसके बारे में मैं थोड़ा वचन से कुछ शब्द मैं कहना चाहता हूँ. I want to encourage you today to speak life in a season of death. The word of God teaches us that the tongue
tongue has great power. You know, it is one of the most important part of our body. Ye tongue hai hamara sharir ke sabse kimti wala ek body part hai. Hum smell ke liye use karte hain, usko taste ke liye, swad anubhav karne ke liye, hum khana khane ke liye aur hum geet gaane ke liye, baat karne ke liye, prachar karne ke liye, sab cheezon ke liye ye tongue bahut mahatvapurna hai. Hallelujah. This tongue is very important to speak, to sing, to taste, to eat, and many, many other things. It is very small part of our body, but yet it is so powerful. It is one of the most dangerous part of our body as well. Yaakob ka 3 aur uska 5 se 10 vajan tak aise likha hai iska khatarnak ke bare mein. It is very dangerous part of your body, and that's what we read in James chapter 3 verses 5 to 10. I would encourage you to read that because that's very important for us to understand as well. In Proverbs chapter 18 verse 21, however, Solomon went as for us to say that death and life are in the power of our tongue. Solomon ye kehta hai hamara tongue ke upar aur hamara tongue ke ek taakat hai, aise ek shakti hai jeevan ka ya नाश का, जीवन का या मृत्यु का बात और उसका शक्ति हमारा टांग में है. हमको पता है हमारा आसपास में, हमारा इर्द गिर्द में इतना मृत्यु, इतना नाश आजकल हो रहे हैं. इस हफ्ता में बहुत बुरा हाल था लेबनान में, हमने देखा है उधर का एक्सप्लोशन का बारे में हमने देखा है. ऑलरेडी इस देश बहुत दुखित सिचुएशन में थे, कोविड एक तरफ से और करप्शन और उनका फाइनेंशियल मार्केट, उनका करेंसी का वैल्यू 85% एकदम गिर गए थे और लोग पॉवर्टी में जा रहे थे. ऐसे स्थिति में उसके सेंट्रल सिटी के बेरूत के मेन सिटी के शहर में इतना बड़ा एक्सप्लोशन होना वो बहुत प्रॉब्लमेटिक थे. सो नाश हो रहे. और अभी इस हफ्ते में हमने देखा है केरला में दोबारा फ्लड आ चुका है. मेरा खुद, मेरा गांव, मेरा टाउनशिप रानी एरिया है पतनंदिट्टा में, सबसे शुरुआत में इस साल फ्लड हो चुका है. बहुत केरला के डैम्स को खोल दिया है, बहुत लोग इसके कारण मृत्यु हो रहे हैं. साथ ही साथ हमने सुना है इस हफ्ते में कोड़ीकोड में एयर इंडिया का प्लेन के लैंडिंग में एक्सीडेंट के बारे में, हर जगह में हम मृत्यु देख रहे हैं. हमारा न्यूज पेपर में कोविड के डेथ के बारे में हम देख रहे हैं. ऐसे परिस्थिति में हम मसीह होने के कारण, हम विश्वासी लोग होने के कारण, हमारा ठांग से, हमारा मुंह से निकलने का वो वर्ड्स है वो बहुत ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है. क्योंकि हमारा परिवार में, हमारा भाई बहन के साथ, हमारा हस्बैंड या वाइफ के साथ, हमारा परिवार में हमारा बोलने का तरीका और हमारा बोलने का वो वर्ड्स का बहुत इम्पोर्टेंस होता है. Because we are surrounded by death, and with all this tragedy happening, whether it is in Lebanon with the explosion or whether it is the landslide and the huge rain and the flood situation in Kerala that is causing many deaths, or even the Air India accident that just happened this week as well. All around us this last week, we have witnessed death with catastrophe, pain, crying, tears, you know, people are in distress. You know, we had the tragedy continuing with every 15 seconds. Every 15 seconds, my friend, one person is dying with COVID-19. In such situation, as God's people, we need to be speaking life to our brother, to our sister, to our life partners, to our husband, to our wife. We are the people positioned by God to speak life. And the Bible says, death and life are in the power of the tongue. As a young boy growing up, you know, I realized that people can be Christian, people can be even speaking in tongues, and at the same time, they are unable to have control over their tongue. मैंने देखा बहुत लोग मसीह लोग वो अन्य भाषा में बात करते हैं, प्रभु को आराधना करते हैं, उसी के साथ ही साथ उसी सेम ठांग से बुरा बातें बोलते हैं, लड़ाई करते हैं और लोगों को शाप करते हैं. यू नो द पीपल वर डूइंग बोथ, एंड आई रियलाइज दैट दिस टंग इज समथिंग दैट नोबडी कैन टेम. मैंने ये बातों सीखा है, हमारा ये ठांग है इसको कोई टेम नहीं कर सकता. वी कैन टेम एन एलिफेंट बट वी कैन नॉट टेम आवर ओन टंग. दैट्स व्हाट इट सेज इन जेम्स चैप्टर 3 वर्स 8. याकूब का 3 अध्याय और उसका 8वां पद में हम ये पढ़ते हैं, हमारा टंग को हम इसको टेम
कर नहीं सकता. Nobody can control it. No man can control it. And that is the biggest problem. The biggest problem in the church today, the biggest problem in our Christian homes today is the inability of God's people to control the tongue. The problem is not that people are not able to speak in tongues. The problem is not that they are able to sing a song to God. In fact, today we have more songwriters. We have more songs coming up. We have amazing things happening. Good things are happening. More messages and teachings are online available. But at the same time, the tragedy of people, or people of God in particular, unable to control their tongue. And so I remember a story of a pastor. He was telling in his story that when he was a kid, if he had ever used his tongue for saying anything bad, his mother would bring him to the kitchen sink and put a bar soap into the mouth and say, "Come on, now wash your mouth with the soap, with the bar soap." And I thought that was a cool thing. मैंने एक कहानी सुना है. एक पासवान जब ये छोटे थे, उनका माँ जब ये कोई समय ये छोटे बच्चे बुरा बातें बोलते थे और उनका टांग को गलत रीति से इस्तेमाल करते हैं, उनका माँ उनको किचन सिंक के ऊपर लेके आते हैं और उनका मुंह में साबुन को डालते हैं और बोलते हैं, "हाँ चल अभी साफ करो आपका मुंह." So you know, I thought sometimes we need to do that, and I think the children will never forget the impact of such kind of discipline. याकूब ने लिखा है तीन अध्याय में, याकूब का तीन अध्याय में पांच और छह वचन में हमने ऐसे पढ़ते हैं. जेम्स चैप्टर 3 वर्सेस 5-6 वी रीड, "इवन सो द टंग इज अ लिटिल मेंबर एंड बोस्ट ग्रेट थिंग्स. See how great a forest a little fire kindles. And the tongue is a fire, a world of iniquity. The tongue is so set among our members that it defiles the whole body and sets on fire the course of nature, and it is set on fire by hell." That is how James is describing the power of the tongue. The tongue is this small thing that can set this huge forest into fire. As big a person as we are, as great a person as I am, I can destroy my life with the words spoken from my tongue. Why do we have to make such a big deal out of this? इस बातों से हमने क्यों इतना बड़ा बातें बोलना है? आजकल यार सब लोग कर्सिंग करते हैं, सब लोग ऐसे फैशन है आजकल, ये स्टाइल है, मेरा बात ऐसे ही है, इसके ऊपर क्यों ध्यान रखना है? Because probably more sins are committed by our mouths than any other part of our body. Remember that. सबसे ज्यादा पाप हमारा इस शरीर में टांग से होता है. हाथ से नहीं, पैर से नहीं, आंख से नहीं, कुछ और पार्ट से नहीं, but from our tongue. And that's why it is very important. That's why we need to pay attention. It's so easy to commit sin with our tongue. A little fire, easily set. It's effortless. You don't even have to be intelligent. You don't have to be smart. It just happens. That's how deceitful our tongue is. Yaakob, uska 3 aur uska 8 से 10 वचन तक बाइबल है, तो आप खोलिए, पढ़िए मेरे साथ. हिंदी वचन आप पढ़िए, मैं अंग्रेजी पढ़ रहा हूँ. आई एम रीडिंग जेम्स चैप्टर 3 वर्सेस 8-10. द टंग इज एन अनरूली ईविल फुल ऑफ डेडली पॉइजन. विथ इट वी ब्लेस आवर गॉड एंड फादर, एंड विथ इट वी कर्स मैन हु हैव बीन मेड इन द सिमिलिट्यूड ऑफ गॉड और इन द लाइकनेस ऑफ गॉड. आउट ऑफ द सेम माउथ proceed blessing and cursing. My brethren, these things ought not to be so. James the Apostle, the practical theologian, clearly wants us that we cannot have bitterness and sweetness coming out of the same tongue. So याकूब ने ये कहता है, यही टांग से हम प्रभु को महिमा देता है, प्रार्थना करता है, अन्य भाषा में बात करते हैं, इसी टांग से हम लोगों को शाप करता है, लोगों को बुरा बोलते हैं, लोगों के ऊपर बुरा बातें कहते हैं. Some people have the capacity to kind of shift gears how they use their tongue when they are with different types of people.
they can easily shift that gear. So when they come into a spiritual environment, all of a sudden they present themselves as people who just dropped down from heaven. But suddenly they find themselves with their ungodly friends or people who do not believe in God. Suddenly, they can change into a different gear and speak their language, speak the kind of words that they use. And that's how deceitful and conniving our lips can make us do. Loose lips and loose tongues like this can destroy our lives. In Proverbs chapter 6, Solomon listed 7 things that God hates. 3 of them involve a misuse of the tongue. It says, a lying tongue, a false witness who speaks lies, and one who sows discord among brethren. आइए हम सोचेंगे हमारा जीवन में कैसे हैं, हमारे जीवन में हम कैसे हमारा टांग को हम यूज करते हैं. So when it comes to our speech, we have hundreds of opportunities every day to get it right or to blow it all very badly. And we need to really think about this. How can we make the most of these opportunities that God has given to use the tongues properly? कैसे हमारा टांग को हम सही तरीका से वो खुदा इस चीज के लिए उसको बनाया है उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं. Colossians chapter 4 verse 6, Colossians का 4 अध्याय और 6 में पौलुस ने ऐसे लिखा है, let your speech always be with grace, always be with grace, seasoned with salt. And now that's going to take some discipline, especially for people like me who speak a lot. मेरे ऐसे लोग हैं ज़्यादा बात करते हैं. ऐसे लोगों के लिए मेरे ऐसे लोगों के लिए ज़्यादा दिक्कती बात होता है क्योंकि सोचकर बात करना और ध्यान से बात करना हमारा आदत नहीं है. हम बातें करते हैं और बाद में सोचते हैं मैंने क्या कहा है और हमारा बातें से हम लोगों को बहुत चाकू से मारा है और बहुत वूंड्स हमने क्रिएट किया है बहुत लोगों के जीवन में. इसलिए पौलुस ने कहा था है, लेट योर स्पीच ऑलवेज, कैन यू से इट विद मी राइट नाउ, ऑलवेज ऑलवेज बी विद ग्रेस. इन अदर वर्ड्स, लेट इट बी हेल्पफुल एंड लाइफ गिविंग, फिल्ड विद बोथ ट्रूथ एंड लव. दीज आर द 3 काइंड्स ऑफ स्पीच. पौलुस ने कहता है हर समय हमारा स्पीच सच्चाई में होना चाहिए, हर समय हमारा स्पीच ओ प्यार में होना चाहिए. मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूं 3 बातों में, 3 एरिया में हमारा टांग को हम सही तरीका से डिसिप्लिन में लेके आ सकता है. 3 थिंग्स, 3 एक्सरसाइज ऑफ स्पीच. दिस इज काइंड ऑफ अ स्पीच थेरेपी दैट आई एम गिविंग यू टुडे. हाउ टू ट्रेन योर टंग, हाउ टू डिसिप्लिन योर टंग. नंबर 1 इज प्रेयर, प्रार्थना. सबसे पहले पी फॉर प्रेयर. आई होप यू विल रिमेंबर दैट. It only makes sense if you're going to open your mouth hundreds of times a day and that some of those times be directed towards God. We make a lot of words spoken to people. How about we turn our attention to God and direct some of those conversations to God? जब हम प्रार्थना के बारे में बात करते हैं ये नहीं होना चाहिए आप एक यू नो एक जगह में बैठना है और आप नील डाउन करना है और किसी से बात नहीं करना. वी कैन प्रे एट ऑल टाइम्स. जब आप गाड़ी चलाता है उस समय आप प्रार्थना कर सकता है, जब आप काम करता है उस समय आप प्रार्थना कर सकता है. व्हाई डोंट यू हैव अ कॉन्वर्सेशन विद गॉड व्हेन यू आर कुकिंग इन द किचन. टॉक टू गॉड. इफ यू कैन टॉक टू पीपल, इफ यू कैन हैव ऑल द जूम कॉन्वर्सेशंस एंड वीडियो कॉल्स एंड कॉन्फ्रेंसेस. आजकल सब कुछ डिजिटल में आ गया. हम कितना बातें करते हैं इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में, क्यों ना हमारा कुछ बातें हैं वो खुदा के तरफ से भेजे. पार्ट ऑफ द रियल प्रेयर इज प्रेइंग ऑनेस्टली, सच्चाई में दिल से प्रार्थना करना. रिलीजियस प्रेयर के बारे में बात नहीं कर रहा हूं. सिंसियर प्रेयर्स दैट इज कमिंग आउट ऑफ द हार्ट. हॉनेस्ट प्रेयर इज बेटर देन डिसऑनेस्ट पाइटी. गॉड इज एबल टू फाइंड आउट वेदर वी आर बीइंग रिलीजियस और वेदर वी आर बीइंग जेन्युइन. हम जेन्युइन दिल से प्रार्थना करते हैं और रिलीजियसली हम करते हैं वो खुदा मानते हैं. खुदा हमारा दिल को सोचने वाला खुदा है. सो इंस्टेड ऑफ यूजिंग शार्प वर्ड्स, यूज सैंक्टिफाइड वर्ड्स. शार्प वर्ड्स दैट हर्ट्स पीपल, सैंक्टिफाइड वर्ड्स दैट बिल्ड्स पीपल. एंड व्हेन यू फील द अर्ज टू टेक गॉड्स नेम इन वेन, मेक गॉड्स नेम वैल्यू इंस्टेड. खुदा का नाम को वृथ लेने से वो वैल्यू कुछ महत्वपूर्ण चीज के लिए खुदा का नाम को उठाए. आमीन.
सो प्रेयर सबसे पहले हमारा टांग को प्रार्थना में, प्रार्थना के लिए, खुदा से बात करने के लिए, खुदा के वचन को बांधने के लिए और खुदा के बारे में बोलने के लिए, खुदा का महिमा के लिए बातें करने के लिए हमने यूज करना है. और दूसरा है पिटिशन. सेकेंड पी इज पिटिशन. इफ यू हैव एन इश्यू, प्रे अबाउट इट रेगुलरली. अगर आपके जीवन में कुछ विषय हैं, कुछ प्रॉब्लम है, कुछ गड़बड़ है, हम लोगों से बात करने से पहले, आपका पास्टरी से बोलने से पहले, किसी से और बात करने से पहले, खुदा से बात करें. खुदा से आप इसके बारे में कहें आपका दिल से. जेम्स सेड, नो मैन कैन टेम द टंग. कोई मनुष्य हमारा टांग को टेम नहीं कर सकता. इसका मतलब ओनली गॉड इज एबल टू टेम आवर टंग. सिर्फ खुदा हमारा टांग को ठीक कर सकता है. सो अगर आप मानते हैं आपका टांग को आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे, आप इस विषय को खुदा के सामने लेके आए, प्रार्थना में लेके आए, प्रभु की उपस्थिति में आपका टांग को समर्पण करें. सरेंडर योर टांग टू द लॉर्ड इन प्रेयर. इफ दैट्स ट्रू, व्हेन यू शुड आस्क गॉड टू हेल्प यू टू थिंक बिफोर यू स्पीक, देन यू विल बी एबल टू प्रोसेस इज व्हाट यू वांट टू से ट्रू, इज व्हाट यू वांट टू से हेल्पफुल, इज व्हाट यू वांट टू से इंस्पायरिंग, is what you want to say necessary, is what you want to say kind. A good rule of thumb is that a closed mouth gathers no feet. But when our mouth opens, it takes momentum, it goes and it does things, it takes feet. So think about these things. Is it true? Is it helpful? Is it inspiring? Is it necessary? Is it kind? I'm preaching to myself today. Aur aakhri hai, aur सो कोविड के एक किट बोलते हैं, पीपीई बोलते हैं, हमारा टांग के लिए एक किट मैंने बनाया, उसका नाम है पीपीआर. सबसे पहले प्रेयर, और दूसरा पेटिशन, और तीसरा रेब्यूक. आर फॉर रेब्यूक. भजन संहिता 141, साम्स 141 वर्स 5, इट सेज लेट द राइटियस स्ट्राइक मी, it shall be a kindness, and let him rebuke me, it shall be excellent oil, let my head not refuse it. Wow, kitna sundar vachan parmeshwar ke das david ne likha hai. Righteous rebuke kitna acha hota hai. Righteous rebuke is the ability to warn a person through tactful criticism while also expressing love, speaking truth in love. Galat तरीका बदलने के लिए प्यार में उसको समझाना. सोलोमन लिखा है प्रोवर्ब्स उसका 27 चैप्टर वर्स 6. सोलोमन रोट इन प्रोवर्ब्स चैप्टर 27 वर्स 6, फेथफुल आर द वूंड्स ऑफ अ फ्रेंड बट किसेस ऑफ एन एनिमी आर डिसीटफुल. एक अच्छा मित्र के बातें विश्वास योग्यता होता है. फेथफुल आर द वूंड्स ऑफ अ फ्रेंड, बट एक दुश्मन आपको किस मारता है वो बड़ा डिसीटफुल हो जाता है. इफ यू वॉन्ट टू बी अ ट्रू फ्रेंड, यू विल होल्ड योर फ्रेंड्स अकाउंटेबल. अगर आप एक व्यक्ति के साथ जेन्युइन फ्रेंडशिप है, केयर करते हैं, आप सच्चाई को समझाने के लिए कोशिश करेंगे. दैट्स व्हाट वी नीड टू डू. सो व्हेन इट कम्स डाउन टू इट एट द एंड ऑफ द डे, ऑल वर्ड्स एवरीथिंग दैट वी स्पीक ओरिजिनेट फ्रॉम द हार्ट. दैट्स व्हाट जीसस सेड. मैथ्यू चैप्टर 12 वर्स 34, मत्ती उसका 12 अध्याय वर्स 34 में लिखा है, आउट ऑफ द अबंडेंस ऑफ द हार्ट माउथ स्पीक्स. हमारा दिल के गहराई से हमारा मुंह बातें निकलते हैं. सो जब पास्टर जी जब ये छोटे थे, उनका माता ने उनका मुंह में साबुन को डाला था. वो मुंह के साफ करते हैं बट हार्ट को साफ नहीं करता. The problem is many times we are trying to fix the problem on the surface while the deep issues of our heart is never resolved. हम क्यों ऐसे बात लगातार बोलते रहते हैं, क्यों लगातार हम लोगों को दुख पहुंचाते हैं हमारा मुंह से. इसके मतलब हमारा अंदर कुछ बदलावट अभी तक आया नहीं है. Words are an outward gauge of what's going on inside of a person. So what is going on inside of you right now? Are you filled with praise? Are you filled with prayer? Are you filled with righteousness of God? Are you filled with the fruits of God, the fruits of the Spirit that will burst out the things of God? So here is what I want to close my words with. Aaj ke is mere is vachan ke thoda soch, thoda prashna aapke saath main rakhna chahta hu. Is vishay ke upar is hafte mein aap log dhyan kare,
और हम हमारा व्हाट्सएप ग्रुप में हम इसके बारे में हमारे खास तौर पर हमारे चर्च के लोग के मैं विनती करूंगा, सिर्फ हम सुनने वाला नहीं, हम इसको हमारा जीवन में अप्लाई करें, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप में आप इसका आपका फीडबैक दें, आपके क्या सोचते हैं इसके बारे में। मैं आपको यह प्रश्न पूछना चाहता हूं, व्हाट वर्ड्स आर यू पुटिंग आउट देयर इन द वर्ल्ड, whether spoken in private to your spouse, said to strangers that you meet on the road, or the things that you post on the social media for the whole world to see. कैसे बातें हम पब्लिक में डाल रहे हैं या प्राइवेटली डाल रहे हैं, व्यक्तिगत तौर से हमारा पारिवारिक में, हमारे इर्द गिर्द का लोगों के सामने, पड़ोसी के सामने, और हमारा सोशल मीडिया में हम लोग क्या क्या लिख रहे हैं। डू दे कन्वे विजडम, वो समझदार बुद्धि इसमें है, गुडनेस, मीकनेस, डू दे हैव विजडम, अंडरस्टैंडिंग इन दिस वर्ड्स दैट वी स्पीक, डू यू सीक टू ऑनर द लॉर्ड व्हेन इट कम्स टू योर वर्ड्स। आप खुदा को महिमा देते हैं आपके वचन के द्वारा। इट्स गुड टू से प्रेज द लॉर्ड। जब हमारा ईस्टर्न कल्चर में ये एक आदत है, जब लोग कुछ कहते हैं हम बोलते हैं प्रेज द लॉर्ड, हम समझदार से हम उसको बोले, ऐसे ना बोले हम ऐसे आदत बन गया, प्रेज द लॉर्ड बोलते हैं हर समय। सो दिल से कहें, वर्ड्स दैट हैव मीनिंग, वर्ड्स दैट इज डीप कमिंग फ्रॉम द डेप्थ ऑफ आवर हार्ट। ये बात याद रखना है, रिमेंबर दिस, योर टंग मैटर्स। आपका टंग बहुत खतरनाक है और वैल्यूबल है। व्हाट यू से मैटर्स, आप क्या बोलते हैं इसका कीमती है। आइए हम इसके बारे में सोचें इस हफ्ते में। प्रेयर, पिटिशन, राइटियस रिव्यूक, let these be the lifestyle of a child of God. May the Lord bless you through these words, and may these words provoke us, bring conviction, bring repentance before the Lord. Let us sanctify our tongue. Let us surrender our tongue to the Lord. Father, मैं धन्यवाद करता हूँ इस वचन के लिए, और इस हफ्ते में परमेश्वर हमको मदद कर ताकि हमारा मुंह से निकलने का words आपका पवित्र आत्मिक के वचन हो परमेश्वर, आपका अनुग्रह के वचन हो परमेश्वर। हालेलुया, धन्यवाद प्रभु। साम और साबा के लिए हम धन्यवाद करते हैं। हम भाई और बहन के वचन आज हम सुनने जा रहे हैं, इससे हमको बात कर परमेश्वर, और अधिक वचन में आपको गहराई में समझने के लिए हमको मदद कर। ब्लेस अस टुगेदर इन क्राइस्ट नेम वी प्रे, आमेन आमेन। गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू लाइफ ब्रिज। सबको सुप्रभात, और लाइफ ब्रिज में आपका स्वागत है। I hope you're all doing well this Sunday morning. मेरी आशा है कि आज के रविवार की सुबह को आप सब भले हैं। This morning I'd like to start with by asking a few questions. तो आज की सुबह मैं शुरुआत करना चाहता हूँ आपसे कुछ प्रश्न पूछकर। The few questions that I have will help us build the base on what God has laid in our तो hearts. कुछ सवाल जो मैं आपसे भी पूछ रहा हूँ उसके आधार पर हम आज के संदेश को अपने दिल में लेकर जाएंगे। Have you been waiting for the situation in your life to change? क्या आप अपनी जीवन की परिस्थिति को बदलने का इंतजार कर रहे हैं? Do you feel suffocated by what's been happening around you or in your life? जो आपके आसपास हो रहा है, क्या आप उससे घुटन महसूस करते हैं? Are you tired of waiting and feel overwhelmed? क्या आप इंतजार कर करके थक गए हैं और अब बेबस हो चुके हैं? Do you feel like giving up on maybe your relationships? Maybe it is the job that has been frustrating you. क्या आपका दिल है कि आप सब कुछ अब खत्म कर दो, जैसे कि आपके रिश्ते या आपकी नौकरियां या जो कुछ भी आप अनुभव कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि वो सब कुछ खत्म हो जाए? Maybe it's those mundane tasks that you have to do on a daily basis. हो सकता है ये वो कार्य हो जो आपको रोज रोज करने पड़ते हैं और आप उनको करना चाहते ही नहीं। And you find yourself feeling all alone. और आप अपने आप को अकेला पाते हैं। Do you feel distressed about what your future is going to be about? क्या आप बिल्कुल व्याकुल हो चुके हैं ये सोच सोच करके आपके भविष्य में आपके लिए क्या है? Have you become anxious about the crisis that is unfolding in your life? आपके जीवन में जिस घटी से होकर आप गुजर रहे हैं, क्या उसको लेकर आप परेशान हैं? If your answer is yes to even one of these questions, अगर इन पूछे गए सवालों में से एक का भी जवाब हाँ है तो I want you to know that you've plugged in at the right time. तो मैं आपसे ये बांटना चाहता हूँ कि आपने सही समय पर इस संदेश को सुनना चाहा है। You have hope this morning.
आपके पास आज की सुबह आशा है। My sermon title is Destiny in the Times of Distress। तो मेरे संदेश का जो आज शीर्षक है वो ये है कि संकट के समय में आपका भाग्य। We all know that there is a time for everything। हम इस बात को जानते हैं कि हर चीज का एक समय है। And the Bible says that there is a time for everything। और बाइबल में ऐसा लिखा है कि हर चीज का एक समय है। In Ecclesiastes chapter 3, सब उपदेशक और उसके तीसरे अध्याय में This is what it says। ऐसा लिखा है। There is a time for everything and a season for every activity under the heavens। स्वर्ग के नीचे होने वाली हर चीज के लिए एक समय तय किया गया है। A time to be born and a time to die। एक पैदा होने का समय है और एक मरने का समय भी है। A time to plant and a time to uproot। एक समय है बोने का और एक समय है काटने का। A time to kill and a time to heal। एक समय है घात करने का और एक समय है चंगाई लाने का। A time to tear down and a time to build। एक समय है गिराने का और एक समय है बनाने का भी। A time to weep and a time to laugh। एक रोने का समय है और एक हंसने का भी समय है। A time to mourn and a time to dance। एक विलाप करने का समय तय है और एक नाचने का भी समय तय है। A time to scatter stones and a time to gather them। एक समय है पत्थर बिखारने का और एक समय है उन्हें इकट्ठा करने का भी। A time to embrace and a time to refrain from embracing। एक गले लगाने का समय है और एक गले ना लगाने का भी समय तय किया गया है। A time to search and a time to give up। एक समय है खोजने का और एक समय है हार मानने का भी। A time to keep and a time to throw away। एक रखने का समय है और एक गिराने का भी समय है। A time to tear and a time to mend। एक समय है चीर फाड़ करने का और एक समय है उसे ठीक करने का भी। A time to be silent and a time to speak। एक समय है चुप करने का और एक समय है बोलने का भी। A time to love and a time to hate। एक समय है प्यार करने का और एक समय तय है नफरत करने का भी। A time for war and a time for peace। एक युद्ध का और एक शांति का समय भी परमेश्वर की ओर से तय कर दिया गया है। We do realize that our lives are all about different seasons। हम इस बात का एहसास करते हैं कि हमारा जीवन जो है वो बहुत से मौसमों के साथ ही हमें जीना पड़ता है। As a Christian, it's very important for us to understand these seasons in our lives। जरूरी है कि मसीही होने के नाते हम समझें कि हमारे जीवन का कौन सा मौसम अभी चल रहा है। There is no season which is forever। कोई भी ऐसी ऋतु नहीं है जो हमारे जीवन में हमेशा तक ही रहे। God has set eternity in our hearts। परमेश्वर ने हमारे दिलों में अनंत काल को रखा है। When we understand the times, जब हम समयों को समझ जाते हैं, we are effective। तब हमारा प्रभाव बढ़ जाता है। We're in the middle of the most challenging times in our life। हमारे समयों के अनुसार इतिहास का एक सबसे चुनौती वर्ष समय जो है अभी वो चल रहा है। There are many things that are unfolding right before our eyes। बहुत सारी ऐसी बातें जो कभी नहीं हुई हमारे आंखों के सामने वो हो रही हैं। We've never experienced, at least in our generation, of watching so many people lose their lives, families have lost their loved ones। हमारे आंखों के सामने हमने शायद कभी भी इतने लोगों को मरते हुए नहीं देखा और परिवारों ने अपने प्रियजनों को खो दिया है। We've seen so many people who have lost their jobs। हमने बहुत सारे लोगों को देखा है जिन्होंने अपनी नौकरियों को खो दिया है। There is an economic turmoil। जो आर्थिक हालात हैं वो बिगड़ गए हैं। There are many people who are in a very crucial position of making very important decisions। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिन्होंने बहुत बड़े बड़े निर्णय लेने होते हैं लोगों के लिए। And they are also faced with the dilemma of what is happening। और जिन्होंने इतने बड़े बड़े निर्णय लेने हैं उन्हें भी समझ आना बंद हो चुका है कि उन्हें क्या करना चाहिए। So they're searching and looking to science for solution। इसीलिए वो इधर उधर झांक रहे हैं और खासतौर पर विज्ञान के ऊपर निर्भर हैं अपने आश्वासन को या अपने सुलझान को पाने के लिए। All of a sudden we hear people looking for experts। अचानक से ही सभी जो लोग हैं वो जो अच्छे चालक हैं उनकी ओर देखना शुरू कर दिया है। Although things that are unfolding in our lives right now may be new for some of us।
और बहुत सारी बातें शायद जो हमारे जीवन में अभी घट रही हैं, हमारे में से बहुत लोगों के लिए वो बातें सभी नई होंगी। There is nothing new under the sun. बाइबल में लिखा है कि सूर्य के नीचे होने वाला कोई भी काम ऐसा नहीं है जो परमेश्वर के लिए नया। Everything is predestined. सब कुछ ही परमेश्वर की ओर से नियुक्त किया गया है। So don't find yourselves asking this question as to why is this happening. इसीलिए अपने आप से बार बार ये प्रश्न ना करें कि ऐसा क्यों हो रहा है। In other words, we can change our response and our attitude in the way of understanding what is happening now and what is God wanting us to respond to. पर हम इन हालातों के प्रति हमारी प्रतिक्रिया क्या है इसे जरूर बदल सकते हैं, ये समझने की कोशिश करके परमेश्वर हमारे जीवन में क्या करना चाहते हैं इन हालातों के द्वारा। Further on in Ecclesiastes chapter 3 verse 9 it says, What do workers gain from their toil? और इसी अध्याय की 9वीं आयत में लिखा है कि जो कार्यग्रस्त लोग हैं वो अपनी मेहनत से क्या पाते हैं। I have seen the burden God has laid on the human race. मैंने उस बोझ को देखा है जो परमेश्वर ने मनुष्य जाति पर डाला है। He has made everything beautiful in its time. परमेश्वर ने सब कुछ सुंदर बनाया है अपने समय में। He has also set eternity in the human heart. और परमेश्वर ने अनंत काल को मनुष्य जाति के हृदय में रखा है। Yet no one can fathom what God has done from the beginning to end. अनंत काल को जानते हुए भी अभी तक मनुष्य इस बात को समझ नहीं पाया है कि परमेश्वर ने आज से लेके अंत तक क्या कुछ किया है। I know that there is nothing better for people than to be happy and do good while they live. पर मैं इस बात को जानता हूँ कि इससे उत्तम कोई भी बात नहीं है एक मनुष्य को के लिए कि वो खुश हो और ये जाने कि वो जिंदा रहने वाला है। That each of them may eat and drink and find satisfaction in all their toil. कि हर एक मनुष्य अपनी मेहनत का फल खाए और उससे खुश हो या उससे तृप्त हो। This is the gift of God. यही है सचमुच में परमेश्वर का इनाम। God is asking us to stand up to the work that He has called us unto. परमेश्वर ये चाहते हैं कि जिस कार्य को करने के लिए परमेश्वर ने हमें चुना है उसके लिए आज हम एक बार फिर से खड़े हो जाएं। Our destiny does not change because of the circumstances and the limitations that we're experiencing. हमारा भाग्य जो हमारे हालात अनुसार या जो हमारी कमी अनुसार कभी भी बदलता नहीं। We are predestined. क्योंकि हमें पहले से ही इन कामों के लिए ठहराया गया है, हमारा भाग्य परमेश्वर के हाथों में है। And because we are predestined, और क्योंकि हमारा भाग्य पहले से ही तय कर लिया गया है, God is calling on us, इसलिए परमेश्वर हमें बुला रहे हैं, that we may be standing up so we could be counted, ताकि हम सच में परमेश्वर के कार्य के लिए या परमेश्वर ने जो हमें करने के लिए बुलाया है उसके लिए हम खड़े हो जाएं ताकि परमेश्वर हम पर भरोसा कर सके। So we have everything that we need to know from the word of God. जो कुछ भी हमें सीखने के लिए चाहिए वो सब कुछ परमेश्वर के वचन में ऑलरेडी हमारे लिए लिखा गया है। About the times that we live in now, और जिन समय में हम अब जी रहे हैं, About the times in history, about the past, जो समय चले गया या जो इतिहास है उस समय के बारे में भी, and about the future which is up ahead of us, और उस भविष्य के बारे में भी जिसका सामना अभी हमने करना है। God is calling us to deep work. परमेश्वर हमें गहरी बातों के लिए बुला रहे हैं। Many people are waiting for things to happen, waiting for things to change. और बहुत लोग जो है हालात बदलने का इंतजार कर रहे हैं कि कब ये सब कुछ खत्म होगा। But God is calling on you and I. To see the change. पर परमेश्वर आपको और मुझे बुला रहे हैं कि हम इस बदलाव को अपनी खुली आंखों से देखें। We have been made creative. हमें परमेश्वर ने अपनी पहचान में बनाया है, रचने वाला, रचनात्मक बनाया है। Because we worship a creative God. क्योंकि हम एक रचनात्मक परमेश्वर की सेवा करते हैं। No matter how complex the problem is. चाहे आपके हालात या जो मुसीबत है जितनी मर्जी उलझी हुई क्यों ना हो। God is calling us to deep work. परमेश्वर हमें गहरी बातों के लिए बुला रहे हैं। Where we can bring creative solutions. जहां पर हम लोगों की समस्याएं या अपनी समस्याओं का जो सुलझान है वो बड़े ही रचनात्मक तरीके से लेकर आ सके। So God is counting on you. तो परमेश्वर जो है आप पर निर्भर करते हैं। Your creative ideas. आपके ऐसे ideas पर। God
is wanting to channelize and use you. परमेश्वर चाहते हैं कि आपके जो ideas हैं उन्हें लेकर परमेश्वर आपका इस्तेमाल करें. So don't wait. इसीलिए बस बैठे ना रहें. Don't wait for something to happen. इंतजार ना करें कि कब कुछ होगा दूसरी तरफ से. Because at the end of the day, क्योंकि जब दिन ढल जाता है, there are two questions that we could be asking ourselves when our time is up. तब आप दो सवाल हैं जो आप अपने आप से पूछ सकते हैं. A question of contentment. पहला कि क्या मैं अपने जीवन से तृप्त हूँ. And a question of defeat. I want to challenge you at the same time, encourage you. मैं आपको चुनौती देना चाहता हूँ और साथ ही साथ आपका प्रोत्साहन भी करना. When we look at this whole aspect of crisis, it's not all bad. जब हम घटी को देखते हैं अपने आसपास, ये सभी की सभी बुरी नहीं होती है. Yes, we are faced with some challenging situations. हाँ, ये तो सच है कि कई बहुत ज्यादा चुनौतियों का सामना हमें करना पड़ रहा है. A crisis on earth is an incident in heaven. पर इस बात को आप याद रखें कि जो भी घटी का हम अनुभव करते हैं वो स्वर्ग में एक बस छोटी सी घटना ही होती है. And there's nothing new under the sun. और आकाश के नीचे कुछ भी नया नहीं है. And if nothing is new under the sun, और अगर आकाश के नीचे कुछ नया है ही नहीं, we know that God knows all things. तो हम इस बात को फिर सच में मानते हैं कि परमेश्वर सभी चीजों को जानते हैं. Because we are predestined. क्योंकि हमारा भाग्य भी परमेश्वर की ओर से ठहराया गया है. The word of God gives us promises. परमेश्वर का वचन जो है हमें प्रतिज्ञाएं देता है. It not only gives us affirmations based on our past. हमारा जो इतिहास रहा है परमेश्वर के साथ उसी पर आधारित आश्वासन ही नहीं, gives us conviction to function in the now. पर आज के हालातों में हमें पवित्र आत्मा हमें कायल करता है कि हम परमेश्वर के लिए कार्य करें. And gives us renewed hope for tomorrow. और एक नया जागृत आशा हमें कल के लिए परमेश्वर देते हैं. So maybe the next time when you look at crisis, no matter what is, whatever the crisis that you're experiencing in your life. इसीलिए अगली बार जब आप अपने जीवन की घटी या कमियों को ध्यान से देखेंगे, don't look at crisis as a limitation, but look at it as a God intervention to fulfill what He's already predestined. इसीलिए उसे एक हद ना समझें, बट परमेश्वर के लिए वो करने के लिए एक मौका समझें जो परमेश्वर ने आपको करने के लिए कहा है. So God is calling us to understand the crisis in such a way we know exactly what we're experiencing. तो परमेश्वर चाहते हैं कि जब हम अपने जीवन में घटी का अनुभव करते हैं तो हमें उसे बिल्कुल वैसे ही समझें जैसे परमेश्वर चाहते हैं कि परमेश्वर ने अनुमति क्यों दी है कि मैं इस घटी का अपने जीवन में अनुभव करूं. Many a times we really don't understand the problem. बहुत सी बार ऐसा होता है कि हम परेशानी क्या है इसे समझ ही नहीं पाते. And because we don't understand the problem of the crisis in our lives, और क्योंकि हम उस परेशानी को अपने जीवन में समझ ही नहीं पाते, we are ending up in denial, which leads to delusion. इसीलिए हम भ्रम में पड़ जाते हैं और वो भ्रम धीरे-धीरे हम क्या करते हैं उसे नकारना ही शुरू कर देते हैं. And this is where Satan wants to control our lives. और यही है जहाँ पर शैतान हमारे जीवन को काबू करने की कोशिश करता है. Remember, not all crisis is there to limit you. इसीलिए याद रखें कि हर घटी जो है वो आपके लिए एक हद तय करने के लिए नहीं आती. God has already figured it out for you. He's already worked it out for you. परमेश्वर ने उस घटी में से आप कैसे बाहर आएंगे वो समय और वो तरीका भी पहले से ही ठहराया है. But it is our responsibility to plug into that plan. पर हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम परमेश्वर की योजना को जानने की कोशिश करें. In today's times, with so many problems around us, even in our own country in India. आज के समय में अगर खास तौर पर हम अपने खुद के देश भारत को अगर देखें और उसकी जो मुसीबतें हैं उन पर ध्यान दें. We as believers in Christ. और हम जो हैं परमेश्वर के बुलाए गए मसीही होने के नाते. We have a responsibility to fulfill. हमारी ये जिम्मेदारी कुछ ना कुछ तो बनती ही है हमारे देश के प्रति भी. What is it that God is laying in your heart and compelling you to do? वो कौन सी ऐसी बात है जो परमेश्वर आपके दिल पर रख रहे हैं और चाहते हैं कि आप उस कार्य को करें? What is it which is holding you back? क्या है जो आपको पीछे की ओर लेकर जा रहा है? Are you complacent? क्या आप जरूरत से ज्यादा ही संतुष्ट हो गए हैं? Are you in denial? क्या आप मुसीबतों को नकारते ही जा रहे हैं, कुछ हो ही नहीं रहा? Or are you being deluded? कि क्या आप भ्रम में हैं? I want to encourage you.
मैं आपको प्रोत्साहित करना चाहता हूँ. Every desire for creatively solving the problem of the crisis that we experience, God is in it. जब भी आपको लगता है कि आप किसी की मुसीबत को हल कर सकते हैं, परमेश्वर के द्वारा दिखाए गए तरीके से इस बात को जान जाएं कि परमेश्वर ने ही आपके दिल में उस बात को डाला है. And if we don't respond to the crisis that we're experiencing in based on what the word of God tells us. और अगर जो घटी हम जिसका अनुभव कर रहे हैं परमेश्वर के वचन के आधार पर अगर उसका समाधान हम नहीं ढूंढते हैं. If God is laying something in your heart and compelling you to do it. अगर परमेश्वर आपके दिल पर कुछ रख रहे हैं और ये चाहते हैं कि आप उसे करें. Don't wait for it. तो शीघ्रता से उसे करें, उसके लिए बैठे ना रहें. Many a times we keep excusing ourselves saying we're waiting for an answer. क्योंकि बहुत सारी बार हम बहाने मारते रहते हैं और सोचते हैं कि परमेश्वर की ओर से उत्तर आना चाहिए पहले, फिर कुछ करेंगे. Your answer is in your willingness to respond. आपका जो उत्तर है आपकी घटी के प्रति, वो उसी चीज में आपका समाधान छुपा हुआ है कि आप उसको लेकर करना क्या चाहते हैं. In your willingness to act and respond. वो आपकी तैयारी है और आपकी मर्जी पर निर्भर करता है कि आपकी घटी का प्रत्युत्तर आपके पास क्या है. I hope you understand that God has called you in the crisis that you are in right now. मेरी आशा है कि आप उस बात से ज्ञात हैं कि परमेश्वर ने अभी के समय में जो घटी आपके लिए तय की है उसमें भी परमेश्वर आपके साथ है. Because your destiny does not change based on what's unfolding. क्योंकि आपका भाग्य इस पर निर्भर होकर या आपके हालातों के हिसाब से नहीं बदलता जाता. I pray and hope that you will respond to that call to act. मेरी प्रार्थना है और मेरी आशा है कि ये जो बातें हैं अभी हमने की हैं ये आपके दिल तक पहुंचे. God bless you. परमेश्वर आपको आशीष दे. Praise the Lord. Welcome back, everyone. सबको प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं ग्रीट करता हूँ एक और बार. धन्यवाद सैम और साबा के लिए और इस अच्छा संदेश के लिए. हमारा डेस्टिनी के बारे में, हमारा भविष्य के बारे में, हमारा क्राइसिस समय में, दुर्घटना के बीच में कैसे हमारा डेस्टिनी को हम पहुंच सकते हैं, इसके बारे में दिल से और अनुभव से साम और साबा हमारे साथ बांडा है. आई बिलीव द लॉर्ड हैज स्पोकन टू यू एज साम एंड साबा हैव शेयर्ड विद अस एंड इंस्पायर्ड अस अबाउट रीचिंग आवर डेस्टिनी इन द मिडस्ट ऑफ आवर क्राइसिस. मे द लॉर्ड ब्लेस यू टुडे. यू हैव गॉट two wonderful thoughts. I believe that God will speak to you during this week. One, about the use of our tongue and speaking life and destiny in the midst of crisis. May the Lord bless you. See you again next Sunday. But allow me to close our service with prayer today. Let's close our eyes together. If you are sitting with your family and your loved ones, I would encourage you to hold the hands together as a family. Main vinti karunga agar aap parivar ke saath baitha hai, आप एक दूसरे के साथ आपको हाथ को पकड़े, परिवार मिलकर एक एकताई में आ जाइए, प्रभु के सामने अपने आप को समर्पण करें और कहें, प्रभु हमारा टांग को हम समर्पण करता हूं. एज अ फैमिली वी सरेंडर आवर टांग. वी आर गोइंग टू स्पीक लाइफ इनटू आवर फैमिली. वी आर गोइंग टू ब्लेस वन अनदर. वी आर गोइंग टू स्पीक द वर्ड्स ऑफ फेथ एंड होप एंड पर्पस इनटू द लाइफ ऑफ ईच अदर इन आवर होम. दिस हाउस विल हियर द एकोस ऑफ वर्ड्स ऑफ God. Hallelujah. Let that be the prayer in our heart. Let's also commit ourselves to take that step of faith to fulfill the destiny that God has positioned you for. खुदा ने आपको उस destiny के लिए बनाया है, उसको खत्म करने के लिए आगे कदम रखें, रुकना मत, आगे बढ़े. प्रभु आपके लिए बहुत कार्य रखा है. God has positioned you for greatness. God has great things in store for you. आइए हम प्रार्थना करें. प्रभु हम धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए, इस प्रभु के पुनरुद्धान का दिन के लिए हम धन्यवाद करते हैं. वी थैंक यू, वी ब्लेस यू फॉर दिस डे ऑफ द लॉर्ड फादर. वी वर्शिप यू एंड वी प्रेज योर होली नेम. हालेलुया, हालेलुया. लॉर्ड यू आर किंग ऑफ किंग्स, यू आर लॉर्ड ऑफ लॉर्ड्स, यू रेन एंड यू रूल फादर गॉड. लॉर्ड एज अ फैमिली वी कम बिफोर यू लॉर्ड विद फ्रेंड्स एंड आवर लव्ड वंस इन आवर होम्स. लॉर्ड वी होल्ड आवर हैंड्स टुगेदर, वी यूनाइट आवर हार्ट्स टुगेदर, सबमिटिंग आवरसेल्व्स बिफोर यू फादर.
Father. We repent of our sins, Father. We repent of the sins that we have committed from our hearts that has been expressed through our tongues, Lord. Many times, Father, we got angry and we lost control of our tongue and we have spoken things that we have not spoken, Father. We repent of that, Father. We also position ourselves, Father, for the destiny that you have created us, Father. Khudane parmeshwar hamare liye banaya hua us destiny mein, us uddesh mein, us lakshya mein pahunchne ke liye parmeshwar humko madad kar. Hallelujah. Pavitra atma se humko bhar parmeshwar taki hum hamara lakshya se left or right na jaye parmeshwar. Father, we pray that we will not fall left or right, but we will finish the race with great joy, the track that you set before us. इस हफ्ते के लिए हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर. हर एक नया रास्ता, नया अनुभव, हर एक नया चुनौती के लिए हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर. इन सब चीजों को आत्मा के शक्ति से, आत्मा के गाइडेंस के साथ इसको ओवरकम करने के लिए हमको मदद कर. Be with us, bless us, protect us and watch over us. All the young people who are students, study karte hain, unke liye prarthna karte hain. College students ke liye prarthna karte hain. We pray for all the university students. We pray for all the international students in our church, Lord, that are now living in hostels, Father, during the last 5 months, Father. It's been a difficult time for them. I pray that your presence and your blessing will be upon them. Provide for their needs. I pray for those people who are sick in their body, that you heal them, touch them, Father, by your mighty power. Lord, draw us closer to you by the power of your Holy Spirit. We give you praise, Lord, once again. Thank you for answering our prayer. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. May the love of God the Father, the grace of his Son Jesus Christ, and the sweet communion and the presence of the Holy Spirit be with all of God's people now and forevermore. Amen. Amen. God bless you. See you again. Church at home with LifeBridge next Sunday. Shalom.